सो हेलो गाइस, वेलकम टू टेक कॉस्मॉस। मैं हूं फरहान और अभी यार हम लोग नेहरू प्लेस आए हैं। नेहरू प्लेस में जिस शॉप पे आज आए हैं उस शॉप का नाम देख सकते हो, कंप्यूटर लैपटॉप स्टोर। इस शॉप पे गाइस हम लोग जो है 50,000 के अराउंड, 1 लाख के अराउंड, 70,000 इन सब के पीसी बिल्ड देखेंगे, राइजन ऑप्टिमाइज भी और इंटेल ऑप्टिमाइज भी। तो चलते हैं शॉप के अंदर, जानते हैं क्या क्या प्राइसेस है, कितना अच्छा बजट आपको मिलने वाला है। तो गाइस अभी हम लोग शॉप के अंदर आ चुके हैं। देख सकते हो काफी सारा यहाँ पर पीसी बिल्ड के लिए मटेरियल है, ग्राफिक्स कार्ड, प्रोसेसर, मदरबोर्ड, एवरीथिंग इज देयर। कैबिनेट भी है, काफी सारे हैं, यू कैन रियली चेक इट आउट गाइस। और यहाँ पर हम लोग शॉप के ओनर से मिलते हैं। हेलो सर। हेलो सर, कैसे हो? बढ़िया सर, बढ़िया। कैसे हैं आप? और से गुड नेम? रवि झा सर। सर थोड़ा शॉप के बारे में बताओ, क्या एड्रेस से कैसे आना है? सर मेरा एड्रेस 102 विशाल भवन है, कंप्यूटर लैपटॉप स्टोर के नाम से दुकान है, फर्स्ट फ्लोर पे। यहाँ हम लोग गेमिंग पीसी बिल्ड करते हैं और अभी मार्केट बहुत ही अच्छा चल रहा है, मतलब प्राइसिंग का। तो जो चीज बताइए मैं प्राइस आपको दे दूंगा। अच्छा सो गाइस हम लोग जो है सबसे पहले थोड़ा सा, अच्छा एक काम करें, 30,000 पहले बात कर दो हाँ 3600। नहीं जी सीरीज प्रोसेसर में इनको 30 के रेंज में जाना है, तो मेरे ख्याल से रेंज फ्री बनेगा। इसमें कार्ड लगाने की जरूरत नहीं है, सबका मतलब हम 40-50 जी का बनाते हैं। उसका रेट देखते हैं क्या बन रहा है। सो ठीक है हम लोग बात कर लेते हैं अभी सबसे बेसिक जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन रहता है 35,000 के अराउंड। तो 35,000 में हमें क्या प्रोवाइड कराओगे? अच्छा, गेमिंग पीसी बनाना है अपने को? हाँ गेमिंग पीसी। गेमिंग के लिए आप Ryzen 5 में जी सीरीज प्रोसेसर बिल्ड कर लो, वो गेमिंग आपको आराम से करके देगा, बढ़िया प्रोसेसर है। ठीक है। वो अभी जो लेटेस्ट प्रोसेसर मार्केट में आया है AMD वाले का 4600G 4600G Ryzen 5 है, और ये 6 कोर 12 थ्रेड्स है। तो 5600G जो आप देख रहे थे पहले, उससे मतलब 2-3% परफॉर्मेंस डाउन है, बट ग्राफिक्स क्वालिटी दोनों के इक्वल है। तो काम आपका गेमिंग दोनों सेगमेंट सेम पावर। प्राइस में डिफरेंस है? प्राइस अराउंड 3,500-4 हजार रुपए गैप है दोनों प्रोसेसर में। तो मैं एक पीसी बिल्ड करके बताता हूँ, 35-36 के रेंज में आ जाएगा मशीन। ठीक है ठीक है। तो सर जैसे कि मान लो Ryzen 5 है, Ryzen 5 4600G, और मदरबोर्ड इसमें देखिए क्या है कि मार्केट में B450 भी बिल्ड लोग कर देता है, लगा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, कंपनी बायोस अपडेट करके दे रहा है उसको। लेकिन मेरे हिसाब से B550 होना चाहिए, सेफ रहेगा कि उसमें अपडेट पॉइंट ज्यादा मिलेगा। Gen 4 SSD समथिंग लग जाएगा, एंड ग्राफिक्स कार्ड PCI-4 वाला सारे मार्केट कर रहा है, तो वो कार्ड लगाने में उसको फ्यूचर प्रूफ है। हाँ फ्यूचर प्रूफ होगा, अपडेट पॉइंट ज्यादा है, इसलिए B550 ही हम लगाएंगे। B550 चिपसेट हमें एक बोर्ड बिल्ड कर लिया मशीन में। और यहाँ AMD में सबसे पहले आप डुअल चैनल रैम बिल्ड करें, यानी 16 लग रहा है तो 8 की 2 यानी 3200 फ्रीक्वेंसी, वैसे आप उस रैम को 3600 पे स्टेबल कर सकते हो। AMD में ये बेनिफिट है कि ओवरक्लॉक रैम भी हो जाता है। ठीक है ठीक है। ये आपको भैया 8GB × 2 3200 फ्रीक्वेंसी की XPG रैम मैं बिल्ड कर रहा हूँ मशीन में। ये रैम आपको अराउंड 5000 का आता है। रेट में एक बार में लिख दूंगा, मैं सिर्फ आइटम नेम लिख रहा हूँ। ठीक है। और ग्राफिक्स इसमें जरूरत नहीं, क्योंकि इस प्रोसेसर जी सीरीज में भी RX 1900 मेगाहर्ट्ज का GPU है, इक्वल टू 1030 ग्राफिक्स, उससे बेटर परफॉर्मेंस। तो ये हम यहाँ कार्ड की ऑप्शन नहीं है मेरे पास। इसमें कैबिनेट हम लगाने जा रहे हैं 3 फैंस वाले, जो फ्रंट में आपको मेज के साथ 3 पंखा मिल जाएगा। AMD के लिए एयर फ्लो बढ़िया चाहिए मशीन को। ठीक है, ये कैबिनेट लग गया। एक पावर सप्लाई यहाँ हम लगाएंगे 450 वाट 80+ ब्रॉन्ज। मार्केट में क्या होता है जी, कोई से पीसी बना रहे हो, व्हाइट पावर यूनिट बिल्ड कर दिया मशीन में, तो वो जल्दी थकेगा, मशीन जल्दी हीट होगा, दिक्कत आता है। तो जो मिनिमम रिक्वायर्ड है वो हम लगा के देंगे 80+ ब्रॉन्ज, गीगाबाइट 450 वाट। स्टोरेज के लिए इसमें एक्चुअली 1 TB हम हार्ड डिस्क ले लेते हैं, जो डाटा स्टोर के लिए रहेगा या गेम इंस्टॉलेशन है। बाकी 256 GB एक SSD बूट पावर फास्ट करने के लिए हम लगाते हैं NVMe, जो गेमिंग के लिए यूज होता है। ठीक है। और कीबोर्ड माउस हम एक बिल्ड करते हैं 8GB के साथ, 8GB किट आता है, जेब्रोनिक्स ट्रांसफार्मर है या फिर NTS पोर्ट का 5MK5 1000 के अराउंड। हाँ, तो बाकी ये सारे कंपोनेंट्स आगे मशीन का। इसका मैं प्राइस आपको दे जा रहा हूँ। ये आप मुझे से 13,500 रुपए का प्रोसेसर मिलेगा 4600G, एंड मदरबोर्ड 6900, रैम हिट्स विद हिट्सिंग है 3200 मेगाहर्ट्ज में, ये आपको 5000 रुपीज का रैम मिलेगा। और कैबिनेट 26 विद 3 फैंस आगे फ्रंट पे रहेगा। पावर सप्लाई 80+ ब्रॉन्ज जो हम बताए थे, वो आपको 2300 रुपए का गीगाबाइट मिल रहा है। एंड हार्ड डिस्क 7200 RPM सीगेट और WD कोई सा बिल्ड कर सकते हैं, 2900 रुपए का है। और 256 GB SSD 2600 रुपए का है, जो NVMe हम लगा रहे हैं गेमिंग के लिए। ठीक है। और कीबोर्ड माउस जो सर है वो 1000 रुपए के रेंज में मिल जाएगा। ये पीसी हमारा अराउंड 35-36 का बनेगा। मैं एक बार टोटल मार लूँ तो कितने बैठ रहा है, 13,500, 6,900, 5,000, 26, 23, 29, 26, 1000, यानी आपको 36,800 का मशीन ये तैयार होगा। गेमिंग आराम से कीजिए, जो भी काम करना है, यहाँ तक कि 3D Max का सॉफ्टवेयर भी रन होगा इस पे, आराम से एडिटिंग, ये सब एडिटिंग आराम से सर, आराम से, कोई दिक्कत। अच्छा गाइस एक और चीज, जैसे हार्ड डिस्क है, अगर आपको प्राइस थोड़ा ज्यादा लग रहा है, ठीक है, तो हार्ड डिस्क में लगाया 1 TB का, उसको कम करा सकते हैं, 500 करा सकते हैं। ऐसा है कि हार्ड डिस्क भाई अब जो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है वो 1 TB ही कर रहा है। ठीक है। वैसे मार्केट में इनपुट वाला हार्ड डिस्क 500 GB भी है, 500 GB कर सकते हैं। सेकेंडरी ड्राइव पे आप हार्ड डिस्क स्टोरेज कम करके जा रहे हो तो मशीन में कोई शिकायत नहीं मिलेगा।
ऑपरेटिंग के लिए आपको SSD मस्ट है, ठीक है। तो यहाँ हम SSD यदि बजट स्लो नीचे करना है, एक 5 GB कंसिस्टेंट समथिंग बनाते हैं, 2 साल वारंटी हार्ड डिस्क, आपको 1200 रुपए 5 GB मिल जाएगा सेकेंडरी टाइप पे स्टोरेज मैनेज करने के लिए, हो गया। तो आपको हार्ड डिस्क 500 यदि आप करते हो तो 1100 रुपए यहाँ है सर, और यहाँ 2900 रुपए है। 2900 ले से 1100 आपको 1800 रुपए सेव कर सकते हो, 1800 सेव कर सकते हैं, यानी आपने वो 35 राउंड ऑफ सिस्टम रेडी कर सकते। अच्छा, इसमें हमने लगाया है गाइस राइजन कॉम्पेटेबल। अगर इंटेल में बात करें तो क्या चेंजेस आ जाएंगे? भाई देखिए, इंटेल में आपको करना क्या है, जैसे आप इसके कंपेयर में सिस्टम बना रहे हो तो यहाँ इंटेल में 2 प्रोसेसर आ रहा है, एक आ रहा है 10400F और एक आता है 10400। लेकिन ऐप वाले में हमें ग्राफिक्स कार्ड लगाना पड़ेगा, लेकिन बात यही हो रहा है कि भाई गेमिंग करना अपने को, यदि एडिटिंग पर्पस ओनली होता तब तो आप ऑन CPU जो USD ग्राफिक्स कार्ड है उस पर भी काम हो जाता, बट लेकिन गेमिंग मुद्दे के लिए कार्ड डेडिकेटेड चाहिए। और ये नहीं कि लो प्रोफाइल भी कार्ड लोग सपोर्ट तो करते, बट वही लाइक करेगा सिस्टम बहुत नीचे चलेगा, खेल नहीं पाओगे। गेमिंग के लिए कम से कम GTX कार्ड चाहिए। तो इंटेल बिल्ड करोगे तो बाकी बोर्ड CPU तो नीचे मिलेगा, लेकिन बात है ग्राफिक्स जब आप उस मशीन में बिल्ड करोगे तो मशीन कॉस्ट अराउंड मुझे लग रहा है 4-5 हज़ार रुपए GTX पे बढ़ जाएगा, मतलब ऑल ओवर बजट। तो एक कोटेशन में वो बता देता हूँ आपको, वो देख लो आप, ठीक है। देखिए बाकी कंपोनेंट्स हम सेम ही रखेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ये सब सेम ही रहेगा। हाँ, ये सेम रखेंगे। सिर्फ इसमें हमें क्या कहे कि इंटेल में सिंगल चैनल रैम लगाया जाता है, 16 GB नहीं 8 GB करके जाएंगे। ग्राफिक्स GTX लगा के 1650 समथिंग है या फिर 1050 मार्केट कर रहा है, तो बजट पीसी आप बनाओगे तो उसके साथ GTX के साथ जो तो गेमिंग यहाँ पर आराम से करो, बेटर करो, सारे काम करो। तो मैं यहाँ कम क्या करेंगे, यहाँ आप करना क्या 10400F बिल्ड करना मशीन में, उस प्रोसेसर कॉस्ट अभी मार्केट कर रहा है 9800 रुपये, जिसमें 6 कोर 12 थ्रेड सेम इसके जैसे मिलेगा, बट इसके अंदर GPU नहीं है। हाँ। और गेमिंग मुद्दा मेरे पास, इसलिए GPU हमें लगाना पड़ेगा, तो अच्छा लगाएंगे ही, इसलिए हमें ऐप बिल्ड कर रहे हैं मशीन में, ठीक है। अब मदरबोर्ड यहाँ मार्केट में क्या होता है भैया, S सीरीज i5 के साथ बिल्ड कर दिया, वो गलत है, क्योंकि S सीरीज की VRAM बहुत कमजोर होता है और बेसिकली i3 के लिए बनाया गया है, लेकिन मार्केट में बेचने के चक्कर में वो लोग i7 के साथ भी बिल्ड कर देते हैं। ऐसा काम नहीं करना है, अपने को B460 चिपसेट बोर्ड कम से कम लगाना है, जिसकी कॉस्ट अराउंड 7000 रुपीज पड़ेगा, ठीक है। इसमें 16 GB रैम सिंगल जब हम लगाएंगे तो रैम की कॉस्ट हमारा कम है, तो 4200 का आपको 26-66 मेगाहर्ट्ज का रैम मिल जाएगा। तो ये हो गया। और यहाँ हम करेंगे मशीन में GTX 1050 Ti का ही बजट लेते हैं एक्शन के लिए। ये कार्ड हमारे पास 16,000 रुपीज का, ठीक है। तो मान लीजिए हमें यहाँ 98, 7000 एंड 42 और 16,000 रुपीज, ऑल ओवर 37,000 के डिफर आ गए तीनों पे। यहाँ मैं मैनेज करता हूँ 13,500, 69 एंड 5,000, यानी आपको इस मशीन का बजट जो हमने AMD वाला बनाया था विद 1 TB SSD के साथ, उस पर 11600 ऐड ऑन करोगे तब इंटेल बनेगा GTX 1050 Ti सेम परफॉर्मेंस वाला। परफॉर्मेंस भी जो G सीरीज दे रहा है वही वो देगा, ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इंटेल महंगा पड़ेगा, AMD सस्ता है, और AMD मार्केट अभी कर रहा है क्योंकि AMD का प्राइस नीचे हुआ है। इंटेल वाला प्राइस अभी नीचे करा था तो उसका मार्केट हो रहा था, अभी AMD नीचे कर दिया। ये है सर, तो यानी आपको उल्टा महंगा पड़ेगा 11600 प्लस 36,800, यानी आपने सिस्टम इंटेल में बिल्ड कर दो सेम परफॉर्मेंस पे, तो ये भैया GTX कार्ड लगाने के बाद 16 GB रैम एंड 20 सीरीज बोर्ड और i5 प्रोसेसर, वो मशीन ऑल ओवर ये जाएगा 48। इसलिए इसको बताया हूँ क्योंकि आपको गेमिंग करना है। यदि यहाँ एडिटिंग पर्पस ओनली होता तो मैं कार्ड नहीं बिल्ड करता मशीन में, यहाँ 10400 प्लेन प्रोसेसर देता, जिसपे ऑटोकैड, फोटोशॉप, कोल्डो, बेसिक सॉफ्टवेयर आराम से चला सकते हैं, एक्सट्रीमिंग कर सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं। वो प्रोसेसर की बजट कम बैठेगा क्योंकि कार्ड उसमें लगाएंगे नहीं हम, कार्ड 1050 Ti नहीं लगेगा। गेमिंग मतलब उसमें भी गेमिंग करेगा, लेकिन वही कि 50 परफॉर्मेंस जो इसकी 4600G के अराउंड ही रहेगी। 6 कोर 12 थ्रेड दोनों में सेम, और ये जा रहा है इसका बजट 48 जा रहा है क्योंकि कार्ड उसमें बिल्ड करेंगे ना, उस टाइप का परफॉर्मेंस यदि मुझे चाहिए तो उसके लिए कार्ड बिल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। तो गेमिंग वाले में कार्ड चाहिए भैया। अच्छा, जैसे अगर 50 के अराउंड लगाएं तो राइजन में कौन सा लग जाएगा प्रोसेसर? आप एक काम करो, राइजन में मैं सिर्फ 50 के रेंज में और राइजन 7 बना सकता हूँ, G सीरीज में जाओ तो उसमें गेमिंग हो जाएगा, बाकी 700G हाँ वो ले सकते हो। 28,000 के प्रोसेसर, उसमें बोर्ड यही रख लेंगे, या बोर्ड की क्वालिटी और बेटर करना है तो फुल 8X का बोर्ड लगा देंगे जिसकी VRAM थोड़ा पावरफुल होगा, ठीक है। वो बोर्ड का रेंज आपको वही 13,000 से रेंज स्टार्ट होता है, यहाँ 7,000 का हमने लगा तो 5,000 बोर्ड का बिल बढ़ेगा, और प्रोसेसर यहाँ 13,500 का है, 14,000 यानी 27,000 समथिंग का होता है, 13,000 14,000 का और ऐड ऑन 14,000 प्लस 7,000, यानी जो बजट हमने AMD का ये बनाया ना, G सीरीज 21 से ऐड करके 57,800 का सिस्टम बनेगा, 57,800। अच्छा गाइस, सेम कॉन्फ़िगरेशन रहेगा, सिर्फ मदरबोर्ड क्वालिटी अपडेट कर दूंगा, बड़ा कर दूंगा, और प्रोसेसर राइजन 7 G सीरीज जिसमें 8 कोर 16 थ्रेड्स 5700G, हाँ 8 कोर 16 थ्रेड्स एंड ग्राफिक्स जो RX सीरीज का है उसमें 2100 मेगाहर्ट्ज का ऑन CPU है। तो ग्राफिक्स कंपेयर आप करने जा रहे हो अराउंड 1050 Ti जैसे परफॉर्मेंस मैनेज करेगा। अच्छा 57G में, जी ठीक है। सो ये बात कर ली हमने अराउंड 50 के। अब आते हैं 1 लाख के अराउंड PC बिल्ड की। 1 लाख में भैया आप देखो 1 लाख वाला मशीन में तो आपको ग्राफिक्स का बिल्ड करना ही पड़ेगा। जैसे मान लो Ryzen 9 कोई बिल्ड कर रहा है मेरे से, तो बहुत टॉप एंड बेस्ट परफॉर्मेंस वाला मशीन बनाना है, तो Ryzen 9 में जैसे 12 कोर 24 थ्रेड CPU अभी AMD वाले का प्राइस नीचे आया है, तो वो प्रोसेसर आपको 35,000 के रेंज में प्रोसेसर मिलेगा जिसमें 12 कोर 24 थ्रेड्स है, और मदरबोर्ड वही हम 13,000 वाला रखेंगे उसके लिए। बाकी कंपोनेंट
कैमरा सेम रहेगा, बाकी स्टोरेज रिक्वायर बढ़ेगा, बढ़ाना है तो उस हिसाब से बढ़ेगा कोई। और इंटेल में अगर कोई बनाएगा, इंटेल में सर, इंटेल में Ryzen 5 के बाद यदि आपने इससे ऊपर जाते तो i5 के बाद तो i7 है। i7 हाँ। i7 में गैप है 13,000, लेस मान लीजिए 23,500, तो 10,000 करीब पे ये प्रोसेसर महंगा पड़ जाएगा। मदरबोर्ड वहाँ जेड से बिल करेंगे, ठीक है। जेड से बोर्ड का रेंज जो भाई जी अपने पास स्टार्ट है वो अराउंड आपको 15,500 तक मिल जाएगा। तो 26,000 लेस 7,000 लेस 98, मतलब अराउंड आपको ये बजट हमने बताया ना 57,800 विद ग्राफिक्स, ये आपका मतलब उसमें 10-11,000 रुपये एड हो जाएगा। 16,000 बढ़ जाएगा, 57,800 प्लस 16,000, यानी आपको 73-74 के जाएगा। लेकिन 1 लाख में जाओगे तो लोग ग्राफिक्स कार्ड हैवी लगाएगा ना, वो RTX लगाएगा, बजट उसी में जाएगा 30-60 तक अराउंड लगाएगा। मैं फ्रेश बना देता हूँ आपको, i7 का बना देगा। अब करो क्या, इंटेल की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है। i7 10700F, मदरबोर्ड Z590, रैम 16GB × 2 करेंगे क्योंकि लाख का बजट है अपने पास, और RTX 3060 बिल्ड करेंगे। एंड ग्राफिक्स कार्ड इसमें 3 फैंस ब्रांड लेवल देंगे, जैसे कूलर मास्टर है या फिर कॉर्सर है, जैसे मिलेगा। पावर सप्लाई इसमें 650 वाट 80+ ब्रॉन्ज लगाएंगे। स्टोरेज हम 2 TB लगा लेते हैं, 1 TB भी ले सकते हैं, 1000-1200 का गैप होता है। और SSD इसमें 512GB देंगे NVMe, एंड कीबोर्ड माउस होगा जी 8GB वाला। 21,500 तक प्रोसेसर मिलेगा। मदरबोर्ड आपको 15,800 तक है। रैम आपको 16GB × 2 जो है, और 44 × 2 यानी 88 तक रैम मिल जाएगा, 3200 मेगाहर्ट्ज का। और ग्राफिक्स कार्ड अपने पास 37,000 रुपीज का है। कैबिनेट कूलर मास्टर में जा रहा हूँ 3 पंखे के साथ, तो उसकी कॉस्ट 3800 रुपये पड़ेगा। और पावर सप्लाई अपना 4200 का है। स्टोरेज 42 का है, 2 TB, 1 TB लेंगे तो वही 2900 का आता है। NVMe SSD 39 का है। और कीबोर्ड माउस वही 1000 वाला लगा लें, बाकी जिनको मैकेनिकल मिलेगा, यदि स्टोरेज इनको कम करना है तो कम कर सकते हैं। बाकी ये बजट हम बता रहे हैं, ठीक है। इसमें एक स्टॉक कूलर भी लगाएंगे गेमिंग के लिए, बन रहा है। तो यहाँ हम 240 कूलर लिक्विड ही लगा के जा रहे हैं, ठीक है। गेमिंग करेंगे तो ओवरक्लॉक तो होगा नहीं, लेकिन स्टेबल रहेगा, मतलब टेम्परेचर हाई नहीं रहेगा मशीन। ये 4800 तक ये बिल्ड कर लो आप। 21,500, 15,800, 88, 37,000, 38, 42, 42, 39, 1,000, 1,05,000 का मशीन बनेगा। 1,05,000 का, ठीक है। 1 लाख के अराउंड 10,700 लगाया है इसमें, 3060 16GB × 2 32GB रैम, एंड SSD 512GB स्टोरेज। बाकी इसमें आप कम करना चाहो तो कम कर सकते हैं, स्टोरेज कम करना चाहे नहीं लेना आपको, या फिर पावर सप्लाई तो लगाना ही पड़ेगा, रैम लगाना पड़ेगा के साथ। जैसे लिक्विड कूलर थोड़ा सा और बड़ा लगाना चाहते हो तो बड़ा लगाएंगे तो 360 आ गया सर। ये आपको 7500 से रेंज से स्टार्ट है, लेकिन 360 के लिए आपको कैबिनेट के इसमें खर्चा बढ़ जाएगा। पंखा कहाँ लगा, हाँ उसमें 240 तक है, तो कैबिनेट का भी 3-4 हज़ार बढ़ जाएगा। तो वैसे 200, 360 या 240 का भी ओवरक्लॉक यदि प्रोसेसर हो रहा है तो उसके अकॉर्डिंग लगना चाहिए। भाई गेमिंग पीसी बन रहा है भाई, तो बजट में जा रहा है, उसमें लाइटिंग वाइटिंग के चक्कर में लगा दिए, थोड़ा मैनेज करेगा, टेम्परेचर ऊपर नहीं जाएगा। सो गाइस ये था सारा बिल्ड्स इस शॉप का, ठीक है। और मैं डिस्क्रिप्शन में गाइस यहाँ का एड्रेस दे दूंगा, सर का नंबर दे दूंगा, कॉलिंग नंबर व्हाट्सएप में सब रहेगा। यहाँ के चेकआउट करना चाहते हो तो यहाँ के कर सकते हो, ठीक है। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो पसंद है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।